फाइनली अभी हम यहाँ पर ऊपर पहुँच चुके हैं और भाई हमको नीचे डियर मिला। भाई कोई बात नहीं, अभी भागते हुए आए, भागते हुए यहाँ पर। अभी देखते हैं क्या होता है। बट बहुत ख़तरनाक है, उनको वीडियो बनाने का मौका नहीं मिला क्योंकि हम डर गए थे। भाई हम भागते हुए आए अभी क्योंकि हमारा जो साथी था वो दूसरी तरफ चले गया, जो बताने वाला मतलब गाइड था। और फिर हम भूल गए, हम कहीं और चले गए, तो वहाँ पर हमको डियर मिला। और फिर हम भागते भागते अभी यहाँ पर रुके हैं और फिर ये अभी पहुँच ही गए हैं ऊपर, अभी ऊपर जा रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलते हैं आपको आगे। आज तो बहुत मज़ा आया भाई, बट जो डियर और बियर मिला ना हमको दोनों, भाई डर गए यार भाई, बहुत ज़्यादा डर गए थे। चलो ठीक है भाई, मिलते हैं आपको फिर बाद में।